क्या होगा जब हम अनार के ऊपर अंडे को रख दें? वैसे अनार तो लोहे को भी पिघला देता है, अंडे का क्या होगा? तो पहले हम लोहे से ही शुरुआत करते हैं। लोहे को होल्ड करने के लिए मैंने ईंटों का स्टैंड बनाया, फिर लोहे को रख करके नीचे अनार लगा दिया, फिर हमने इसमें आग लगा दी और कुछ ही देर में अनार ने लोहे के पाइप में छेद कर दिया। तो अब टाइम है अंडे का। तो यार पहले तो अंडा बल्ब की तरह जलने लगा और फिर अंडे को फाड़ कर अनार का फ्लेम बाहर निकल गया। तो देख लिया आपने अनार का